असलम फ्रेंड्स आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यूबिया अपडेट तो आज हम बात करने वाले हैं बेघर अफराद के लिए जो गोरमेंट मरीम नवाज़ साहबा की लेटेस्ट स्कीम है इसके हाले से इससे पहले भी हमने इस पर वीडियो रिकॉर्ड की थी और मुफ्त रहशी प्लाट्स हैं बेघर और मुस्तक अफराद के लिए हैं पहले से उन्नीस पहले उन्नीस अजला के अंदर सिर्फ अलाटमेंट है और आज हम बात करेंगे अप्लाई कैसे करना है अप्लाई करने का तरीका क्या है कौन कौन का कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको चाहिए और किस तरीके से आप अपलिकेशन सबमिट करेंगे तो आपके चांसेस जो हैं वो सिलेक्ट होने के ज़्यादा हैं और उससे पहले हम थोड़ी सी बात कर लें हु इज़ एलिजिबल टू अप्लाई फ़ॉर दीज प्लाट्स के अप्लाई करने के लिए एलिजिबल कौन लोग हैं इसके लिए ठीक है जी परमानेंट रेजिडेंट ऑफ पंजाब सिर्फ पंजाब के लोग जो हैं वो इसके लिए वैलिड हैं वाट डॉक्यूमेंट्स आर रिक्वायर्ड फॉर द एप्लीकेशन कौन कौन से डॉक्यूमेंट्स चाहिए आपको एप्लीकेशन के लिए सी एन आई सी चाहिए इनकम प्रूफ चाहिए एफिडेविट ऑफ नो प्रॉपर्टी ओनरशिप चाहिए एडिशनल डॉक्यूमेंट में मैं आपको बता देता हूँ यहाँ तो मैंशन नहीं है लेकिन मैंने खुद भी अप्लाई किया है तो एडिशनल डॉक्यूमेंट्स के अंदर आपको इसमें चाहिए सी एन आई सी की फ़्रंट और बैक की पिक्चर और आपकी अपनी ख़ुद की पिक्चर और आपके पार्टनर शरीक हयात की पिक्चर सी एन आई सी की फ्रंट से और बैक से दोनों पिक्चर्स और उसके बाद आपकी इनकम का कोई प्रूफ अगर है तो वो ऑप्शनल है ठीक है उसके बाद आपका डोमिसाइल जो है रहाइश का यानी कि सर्टिफिकेट और इसके अलावा अगर कोई डॉक्यूमेंट लगाना चाहे वहाँ एक वो भी ऑप्शन है वो जब हम अभी अप्लाई करेंगे तो आप देख लेंगे हाउ विल द प्लॉट्स बी एलोकेटेड ठीक है जी थ्रू अ ट्रांसपेरेंट प्रोसेस ऑन एलिजिबिलिटी वेरिफिकेशन एंड बेल्टिंग ठीक है वाट इज़ द टाइमलाइन फॉर द प्रोजेक्ट तो स्पेसिफिक टाइमलाइन कम्युनिकेटेड थ्रू ऑफिशियल चैनल ऑफिशियल वेबसाइट पर आप इसका जो है सारा स्टेटस भी चेक कर सकते हैं प्लाट्स लोकेटेड कहाँ होंगे जो जो डिस्ट्रिक्ट है उसके अपने डिस्ट्रिक्ट के अंदर ही प्लाट उसे मिलेंगे जहाँ से वो अप्लाई करेगा जो मैंने ऊपर आपको बताया जितने अजला हैं ठीक है ए उन्नीस अजला हैं ठीक है ये स, ये स, ए, सिर्फ ज़मीन की तकसीम का मनसूबा नहीं बल्कि हज़ारों मुस्तिक के खानदानों की इज़्ज़त और तहफ़ का मामला है और बेघर अफराद के लिए हुकूमत का बड़ा फ़ैसला और इसके लिए जो वेबसाइट है वो भी मैं आपको बता देता हूँ आपने azag, ए जैड ए जी ठीक है डॉट पंजाब डॉट जी ओ वी डॉट पी के स्क्रीन में इस टाइम नहीं है मैं आपको दिखा देता हूँ ये देखिए ए जैड ए जी डॉट पंजाब डॉट जी ओ वी डॉट पी के ये वाली ये जहाँ मेरा माउस ब्लू कर रहा है स्क्रीन को ठीक है तो इस वेबसाइट पर आएंगे तो आपके सामने इस तरह से एक पेज ओपन हो जाएगा तो अभी अप्लाई करने पर हम क्लिक करते हैं ग्रीन साइड पर यहाँ से आपने रजिस्टर नाउ के बटन पर क्लिक करना है तो आपसे वो एक पासवर्ड वग़ैरह और इस तरह की चीज़ें पूछेगा जैसे हम साइनअप करते हैं वो साइनअप करने के बाद ठीक है आपने यहाँ पर अपना ई मेल जिससे आप रजिस्टर किया और अपना पासवर्ड मैं यहाँ पर अपना पासवर्ड इंटर करता हूँ क्योंकि मैंने ऑलरेडी अप्लाई कर दिया है ठीक है और ये कैप्चा होता है जो जो वर्ड हो आपने वही लिखने होते हैं बी कैपिटल को कैपिटल में लिखना होता है स्मॉल को स्मॉल में लिखना होता है ये बी है या अच्छा अच्छा जी बी पी सी डी अच्छा आई थिंक कैप्चा जो है ना वो गलत हो गया है डी फोर UJ. चल भाई अच्छा ये देखें ये लॉग हो गया ये डैशबोर्ड है मेरा लिखा आ रहा है यहाँ पर स्टेटस सबमिटेड क्योंकि मैंने आपको पहले बताया कि मैंने अप्लाई कर दिया ये आप देख सकते हैं सबमिटेड अब लिखा आएगा जैसे ही आपकी एप्लीकेशन कंप्लीट हो जाएगी तो लिखा आएगा थैंक यू फॉर योर सबमिटिंग योर एप्लीकेशन फ़ॉर द अपनी जमीन अपना घर प्रोग्राम वी हैव रिसीव्ड योर डिटेल एंड विल रिव्यू योर एप्लीकेशन अपनी ज़मीन अपना घर मनसूबे में दरख्वा जमा करवाने का शुक्रिया हमने आपकी तफसीलत मसूल कर ली हैं और जल्द ही आपकी दरख्वास का जायज़ा लेंगे अब व्यू एप्लीकेशन में अगर मैं क्लिक करूँ तो यहाँ सारा डिटेल आ जाएगी व्यू आ जाएगा इसका क्या क्या है जो मैंने फॉर्म फ़िल किया था अच्छा फॉम फ़िल करते हुए आपसे जो चीज़ें पूछेगा वो मैं अब आपको शेयर कर दूँ फुल नेम फादर नेम सी एन आई सी आगे डेट ऑफ बर्थ है ठीक है ये चीज़ें आपसे दरकार होंगी और उसके बाद जो है मेरीटल स्टेटस होगा एम्प्लॉयमेंट इनकम का आ जाएगा ठीक है एम्प्लॉयमेंट इनकम के बाद जो है आपका फैमिली इन्फॉर्मेशन में कितने लोग आपके जो है नंबर ऑफ डिपेंडेंट हैं कितने जो है टोटली फैमिली मेंबर्स कितने हैं आपके ये सारी चीज़ें आ जाएंगी और उसके बाद आपका हाउसिंग रिक्वायरमेंट क्या है जी रेजिडेंट इन रेंटल हाउस ये रेंटल हाउस में लिखेंगे तो आपके ज़्यादा चांस हैं सेलेक्ट होने के क्योंकि इससे यह शोर हो जाता है कि आपके पास अपना कोई घर या अपनी ज़मीन नहीं है आप मुझ हैं लेने के लिए अपना प्लाट लेने के लिए और एक एंड पर आपसे पूछता है कि क्या आप लोन लेना चाहते हैं प्लाट के अगेंस्ट तो आप उस उस ऑप्शन को भी टिक कर सकते हैं वो एक लाख से लेकर दस बारह लाख तक के ऑप्शन होंगे आप उस पर भी टिक कर सकते हैं और डॉक्यूमेंट्स अटैच कौन कौन से हैं ये देखें एप्लीकेंट की पिक्चर है मैंने लगा दी हुई है सीन सी फ्रंट लगा दिया सी सी बैक लगा दिया स्पाउज़ यानी कि आपके शरीक है याद कल लगा दिया है डाक सी, सी फ्रंट से बैक से ये खाली है ठीक है और प्रूफ ऑफ इनकम लगा दिया है डोमिसल भी लगा दिया है अच्छा जी और ये सारी चीज़ें करने के बाद आप एंड पर यहाँ नीचे कर्सर लेके आएंगे तो एक एग्रीमेंट आई एग्री का जो होता है वो एग्रीमेंट आई एग्री करेंगे सबमिट करेंगे तो आपके डैशबोर्ड पर भी इस तरह से सारा लिखा आ जाएगा और कुछ दिनों बाद आपको अपना स्टेटस जो है वो शो हो जाएगा कि आप एलिजिबल हैं क्या बनाए है आपका ठीक है तो दोस्तों इस चैनल पर इस तरह की लेटेस्ट स्कीम अपनी अपना घर अपनी छत स्कीम की वीडियोज़ और उसके अलावा लोन की वीडियोस बाइक से रिलेटेड जो स्कीम चल रही है लैपटॉप से रिलेटेड स्कीम चल रही हैं उसके बाद बेनजी इनकम सपोर्ट बिस्प वाली राशन प्रोग्राम वाली सारी डिटेल आपके साथ इस चैनल पर शेयर की जाती है अगर आप इस चैनल पर पहली मरतब आएँ तो अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली गवर्नमेंट स्कीम और गवर्नमेंट जॉब से रिलेटेड इंफॉर्मेशन आप तो आप तक टाइम से पहुंच सके दो में याद रखिएगा अल्लाह हाफिज़